अस्सलाम वालेकुम वीवर्स। उम्मीद करता हूँ आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। मेरा नाम है उस्मान अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल उस्मान फार्मेसी एट डॉक्टर। वीवर्स, मैं अपने मेडिकल चैनल पे आप दोस्तों के साथ मेडिसिन से रिलेटेड मुफीद बातें शेयर करता हूँ। आज का मेरा टॉपिक सिपकोस सिरप के हवाले से वीवर्स, जो खांसी के लिए बहुत मुफीद है। अमोनियम क्लोराइड इसमें इसका साल्ट है, कंपोजिशन इसकी अमोनियम क्लोराइड है। वीवर्स, आज मैं आपको सिपकोस सिरप के यूजेस, बेनिफिट और साइड इफ़ेक्ट के बारे में बताऊंगा। आपसे रिक्वेस्ट है कि सिपकोस सिरप के बेनिफिट जानने के लिए वीडियो को मुकम्मल देखें ताकि सिपकोस सिरप का इस्तेमाल करते वक्त आपको कोई नुकसान न हो। तो चलिए वीवर्स, जानते हैं सिपकोस सिरप के बेनिफिट। वीडियो शुरू करने से पहले आप दोस्तों को बताते चलूँ कि जिन दोस्तों ने मेरा यूट्यूब चैनल उस्मान फार्मेसी एट डॉक्टर सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी नए आने वाली मेडिसिन से रिलेटेड मुफीद वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। वीवर्स, सिपकोस सिरप जो कि खांसी का एक बेहतरीन सिरप है जिसकी कंपोजिशन अमाइनोफाइलिन, अमोनियम क्लोराइड और डाइफेनहाइड्रामीन है। वीवर्स, सिपकोस सिरप को पाकिस्तान की एक नेशनल कंपनी साइबिक फार्मास्यूटिकल सिरप फार्म में तैयार कर रही है। वीवर्स, खांसी का एक बेहतरीन सिरप है। ये आपको और अच्छे और बड़े मेडिकल स्टोर से बआसानी मिलेगा। इसकी कीमत भी इंतहाई मुनासिब है, सिर्फ 59 रुपीज़। अब बात करते हैं सिपकोस सिरप के बेनिफिट के बारे में कि ये कौन सी खांसी में इस्तेमाल किया जाता है। वीवर्स, सिपकोस सिरप का इस्तेमाल आप प्रोडक्टिव कफ में कर सकते हैं, यानी बलगमी खांसी में कर सकते हैं। वो लोग जिन्हें मौसमी एलर्जी की वजह से या सिगरेट नोशी करने की वजह से जिन्हें बलगमी खांसी आती है, फेफड़ों में बलगम फंस जाने की वजह से सांस तंग हो जाता है, वीवर्स, उनके लिए सिपकोस सिरप बहुत मुफीद है। सिपकोस सिरप फेफड़ों में जमी बलगम को बआसानी निकालता है और मरीज़ को सांस लेने में आसानी होती है। वो लोग जो चलते फिरते, जिन लोगों का सांस फूल जाता है, रात को जिन लोगों को खांसी आती है, एलर्जी की वजह से खांसी आती है, उन लोगों के लिए भी सिपकोस सिरप बहुत मुफीद है। इसके अलावा मौसमी खांसी यानी मौसम की तब्दीली की वजह से जिन लोगों को खांसी, खुश्की या बलगमी खांसी आती है, उनके लिए भी वीवर्स सिपकोस सिरप बहुत मुफीद है। शुगर फ्री तो नहीं है, लेकिन शुगर वाले मरीज़ इसका इस्तेमाल नहीं कर सकते। दमे वाले मरीज़ इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ब्लड प्रेशर वाले मरीज़ भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। आमला ख़वातीन सिपकोस सिरप को इस्तेमाल नहीं कर सकती। बच्चों में भी आप सिपकोस सिरप का कम ही इस्तेमाल करें। अगर बहुत ज़्यादा मसाइल हों, किसी खांसी वाले सिरप से आराम नहीं आ रहा, तो 1 चम्मच सुबह शाम बच्चों में भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। वीवर्स, इसके कोई ख़ास मनफी असरात नहीं है। ज़्यादा इस्तेमाल करने की वजह से सिपकोस से पेशेंट्स को नींद आ सकती है। इसका इस्तेमाल करने से रात के टाइम पे ड्राइविंग वगैरह ना करें, यही इसके मनफी असरात हैं। वीवर्स, बड़ों में इसका इस्तेमाल 2 स्पून TDS यानी 2 चाय वाले चम्मच दिन में 3 दफ़ा खाने के बाद इसका इस्तेमाल करें। सिपकोस सिरप का इस्तेमाल दिन में 2 से 3 दफ़ा खाने के बाद इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह बहुत अच्छे रिज़ल्ट मिलेंगे। तो वीवर्स, ये थे सिपकोस सिरप के बेनिफिट। वीडियो अच्छी लगे तो इसे अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें और हमारी हौसला अफजाई के लिए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल उस्मान फार्मेसी एट डॉक्टर को सब्सक्राइब करना मत भूलें। मिलते हैं वीवर्स अगली वीडियो में। तब तक के लिए अपना और अपने अजीज़ दोस्तों का बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।